अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो कैसे हैं आप लोग? ठीक होंगे यार। बड़े मैसेज आ रहे थे, बड़े मैसेज आए कि समीर भाई आपकी वीडियो नहीं आ रही। यार हमारे साथ सीन ये हुआ था कि ना हमने ना 2 वीडियो तैयार थी हमारी, और बहुत अच्छी और तैयार की थी। बहुत लेवल की तैयार की थी। वो डाटा उड़ गया सारा, डाटा हमारे से डिलीट हो गया जिसकी वजह से हम अपलोड नहीं कर सके। बस फिर और आज जाके टाइम मिला हमें। पहले तो अफसोस ही रह गया कि डाटा उड़ गया, उसको रिकवर करने की कोशिश किया है, नहीं हुआ। अभी तक लगे हुए हैं, देखो होगा तो वीडियो आ जाएंगी वो वाली भी इंशाल्लाह। तो आज हम आए हुए हैं जी बट क्या स्पेशल कसूरी फलूदे के पास। मुल्तान का बहुत मशहूर है मशहूर डबल फलूदा है फाटक चौक पे बट मुल्तानी कसूरी फालूदा। तो आज हम इनके पास आए हैं और देखेंगे भाई कैसे तैयार करते हैं और इनका इसका टेस्ट करके आपको हमने तो टेस्ट किया है, पहले भी टेस्ट किया है। मैं इनका ये समीर भाई ने नहीं किया था, आज समीर भाई को टेस्ट करवाएंगे और इंशाल्लाह फीडबैक आपको देंगे। भाईजान आपने भी आके ज़रूर यहाँ ट्राई करना है। चलें आगे का सिनेरियो फिर दिखाते हैं आपको। आ जाए भाईजान आ हा। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue. प्याले तैयार हो चुके हैं। आप इसको खा के आपको रिव्यू देते हैं कि कैसे हैं। ऊपर सारा खोया ही खोया है। दिखने में तो बड़ा वीआईपी लग रहा है, आप टेस्ट करेंगे। अरे भाई आप भी खाओ क्या? मजेदार चस्करा हमारा छोटा भाई सिर्फ मजा आया। कैसा जैसा चलो ये ऐसे देगा इसके तो और भी चासा आ ऐसे जाएगी। इसी ने देने हैं। और भी चासा आ जाएगी। भाई बैठे बैठे ना शहरी को चुल हो रही है। कह रहा मेरे साथ मुकाबला लगा, देखते हैं कौन पहले खत्म करता है। फिर हमने भी, हम कौन सा पीछे रहने वाला, हमने भी 500 वाला नोट निकाल लिया। फिर जो पहले खत्म करेगा 500 उसका, ठीक है। नहीं ये शहरी ने अगर ख़त्म कर लिया तो बिल हम देंगे। हाँ। अगर शहरी ने अगर ख़त्म कर लिया तो 500 500 इसका। इसका। अगर नहीं ख़त्म किया तो बिल ये शहरी देगा। ठीक है ना? ओके भाईजान सुन लो। हाँ ओके जी। ये भाईजान खाओ, आप पी भी सकते हो भाईजान मुँह लगा के। शहरी भाई ज़रूरी नहीं चमचा। लो जी ले। अब तो ये बड़ा इसका। चल बेटा फिर बनेगा आज। ये भाई समीर भाई जीत गया। ठीक है जो मामूल हर 40 समीर जीतता है। 500 वापस ये बिल देंगे हमारे शहरी भाई। आज जी बिल बनना है। शहरी भाई ने वैसे भी 4000 फॉलोवर थे, ट्रीट नहीं दे रहा था।
ट्रीट अभी देगा, आप इससे पिज़्ज़ा की ट्रीट लेंगे, 10 हो जाएगी इंशाल्लाह 2-3 दिन तक इसके। मैं जीता हूँ। तो भाई ये कब से खानी पड़ा, मैं जीता हूँ, कमाल है। ये भाई आप मैं जीत चुका हूं। एंड में खत्म करने पे जीतना हमने बाद में खत्म किया ना, उससे जला देते। भाई फ्लूदा बड़ा VIP था, मजा आ गया। मेरा हिस्सा रख देना, मेरे वाला ना खत्म कर। मैं कह रहा हूं कि नहीं मैं जाने दो अपना कुछ। बोल के शैली भाई ये कैसा लगा आपको ये चैलेंज? कुछ नहीं होता, आते रहते हैं। मतलब जीतते नहीं हो आप कभी भी? पहले बता देते, हम इतनी मेहनत ही ना करते। नहीं, पहला चैलेंज जीता था, सबसे पहली वीडियो पहला मैं जीता था। चलो वो भी बेईमानी से, पानी वाला वो नहीं वो शवारमे वाले, वो बेईमानी से जीता था। मेरी बस हो गई एंड में, एक बाइट शवारमे का मार के इसका ज्यादा हो गया था, इसलिए जीत गए बेईमान। चलो भाई, वीडियो होती है यहाँ खत्म। अगर पसंद आई हो तो लाइक भी कर दो, शेयर भी कर दो और सब्सक्राइब ठोक दो ठोको। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।